للناس اتخذوني وأمي إله اتخذوني وأمي إلهين من دون الله. قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمت تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قرآن کریم کی یہ آیات جو اس وقت تلاوت کی گئی سورہ مائدہ کے آخری رکوع کی چند آیات ہیں. خداوند کریم نے پورے کلام پاک میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے قصص اور واقعات کو دہرایا, ان نبیوں کی جس نے فرما برداری کی ان کی کامیابی کا ذکر فرمایا, رسولوں اور نبیوں کی نافرمانی کرنے والوں کی بربادی کو قرآن مجید صراحتاً بیان کرتا ہے. کبھی نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بتایا, کبھی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں فرمایا, کبھی ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے بارے میں فرمایا کہ ان لوگوں نے انبیاء کرام کی قدر نہ کی, ان کے ارشاد و فرمان سے ہدایت حاصل نہ کی, خسرت دنیا والآخرہ بن گئے, دین و دنیا میں ذلیل ہوئے, دنیا میں ان کے نام و نشان مٹا دیے گئے اور قیامت میں تباہ کاریوں کا سامنا کرنا پڑے گا. اسی طرح سے سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بھی قرآن مجید نے بار بار ذکر فرمایا. یہ اللہ پاک کا وہ برگزیدہ نبی ہے جو بغیر باپ کے پیدا فرمایا اللہ جل شانہ نے. خداوند کریم نے اپنی قدرت لوگوں کو سمجھانے کے لیے ایسا کیا تاکہ ماں اور باپ یہ نہ کہیں کہ اولاد خدا نہیں دیتا بلکہ ماں باپ مل کر بناتے ہیں. اس لیے فرمایا کہ اگر باپ بناتا ہے تو لو عیسیٰ علیہ السلام کا باپ نہیں, اور اگر ماں باپ بناتے ہیں تو آدم علیہ السلام کی ماں بھی نہیں باپ بھی نہیں, تاکہ لوگ میری قدرت کو اور میری قدرت کاملہ پر ان کو یقین آ جائے اور وہ اس یقین پہ عمل کرتے ہوئے فلاح و بہبود کے راستوں کو طے کر لیں. تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام جب پیدا ہوئے تو مائی مریم علیہ الصلوۃ والسلام کو الزام دیا, بہتان دیا کہ اس کا باپ کون ہے بتا ہمیں. عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے 3 دن کی عمر تھی
تین دن دنیا میں تشریف لائے گزرے تھے, ماں کی جھولی میں جب تقریر فرما دی تو کہنے لگے اب یہ بندہ نہیں یہ خدا ہے. انسان کی کھوپڑی کا اندازہ لگاؤ, نعوذ باللہ نعوذ باللہ, ابھی تو اور دو منٹ کے بعد یا تو حلالی بچہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے. اور چاروں طرف سے اکٹھے ہو کر آئے ہیں حضرت مریم علیہ السلام کے پاس اور کہنے لگے یا اخت ہارون یا اخت ہارون ما کان ابوک امرا سوء وما کانت امک بغیا. اے ہارون کی بہن, تیری ماں بھی ایسی نہیں تھی, تیرا باپ بھی ایسا نہیں تھا, یہ تو نے کیا حرکتیں شروع کی, اپنے بڑوں کا ناک کاٹ ڈالا. پتہ چلا مائی مریم علیہ السلام کے زمانے میں بھی لوگ اچھے برے کی پہچان کرتے تھے, ان غریبوں کو قدرت کا علم نہ تھا, لیکن یہ بات ان میں بھی تھی کہ باپ دادا کے ناک تو نہ کاٹو. آج کی لڑکی, آج کا لڑکا, آج کا نوجوان کیوں نہیں سوچتا اگر میں نے بدکاری کی دان کا بیڑا غرق ہو جائے گا, میرے آبا و اجداد کی ناک کٹ جائے گی, ان کی قبروں کو بھٹا لگ جائے گا. مائی مریم علیہ السلام کے زمانے کے لوگوں کو احساس ہے مگر آج کے لوگوں کو نہیں. سبھی تو وہ اکٹھے ہو کر آئے اور کہنے لگے کہ تیری ماں بھی بڑی اچھی تھی, تیرا باپ بھی بڑا اچھا تھا, یہ تو کیسی نکل آئی. حضرت مریم علیہ السلام کو تنگ کر رہے ہیں چاروں طرف سے, مہنے مار رہے ہیں, تانے دے رہے ہیں, بار بار مجبور کرتے ہیں. خداوند کریم نے حضرت مریم علیہ السلام کو پہلے حکم دے دیا تھا, فقولی انی نظرت للرحمن صوما. اور میری بندی حضرت مریم علیہ الصلوۃ والسلام, اپنے اس بچے کو اٹھا کر قوم کی طرف لے کے چل, الہی کیا جواب دوں گی. اور میرے پروردگار, شرم کی ماری پہاڑوں میں بیٹھی ہوں, کیا منہ دکھاؤں گی قوم کو جا کر, مجھ سے سوال کریں گے کیا بتاؤں گی. لوگ مجھے نیک سمجھتے تھے, ولیہ سمجھتے تھے, پرہیزگار سمجھتے تھے, متقی مانتے تھے, اور میری وجہ سے اللہ کے ولی بدنام ہوں گے. نیکو کار لوگ, پرہیزگار متقی لوگ بدنام ہوں گے, اور میرے پروردگار آڑ پھٹ جائے, مجھے نگل جائے, مجھے غرق کر لے, میں قوم کو منہ دکھانے نہ جاؤں. فاتت بھی قومہ تحملو, قالوا یا مریم لقد جئت شیئا فریا. حضرت مریم علیہ السلام کو اللہ پاک کی طرف سے حکم ملا, اس بچے کو اٹھا لے, فکلی وشربی وقری عینا. جب آدمی کو غم ہوتا ہے کھایا بھی نہیں جاتا, پیا بھی نہیں جاتا, کوئی چیز اچھی نہیں لگتی. حضرت مریم نے کھایا کچھ نہیں, پیا کچھ نہیں, فکلی وشربی وقری عینا. اور میری مریم کھا بھی صحیح پی بھی صحیح, اور اس لخت جگر کو سینے سے لگا کر قوم کے سامنے آ. الہی مجھے شرم آتی ہے, کیسے لے کے آؤں, کس کا نام لوں گی, کہ تو جانتا ہے میں پاک دامن ہوں.
आवाज आई मरियम तेरी शर्म को देखूं या अपनी कुदरत को देखूं, तेरी शर्म तो मैं रख लूंगा पर मैं अपनी कुदरत इन लोगों को समझा के छोड़ूंगा, तो ये न कह सके कयामत में मुझे खुदा की खुदाई में न आई। फरमाया मरियम जल्दी करो नूरे नजर को उठाओ, लख्ते जिगर को सीने से लगाओ और कौम के सामने आओ। आहिस्ता आहिस्ता चलती है, सोचती आती है, आंखों में आंसू है, और मेरे परवरदिगार लोग मुझे नेक कहते हैं, मुझे वलिया कहते हैं, मेरे माबूद मेरी आबरू तेरी आबरू। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम से चारों तरफ लोग इकट्ठे हो गए और देख ली जैसी तू वलिया थी, तोबा तोबा तोबा। ये परहेजगारों का हाल है, ये मुत्तकियों का हाल है। शादी हुई नहीं, लड़का गोद में लिए फिरती है। खुदा की कसम हजरत मरियम के जिगर पे कितनी चोट लगी होगी। अरे एक और तमाशा, अल्लाह मियां ने फरमाया मरियम तूने बोलना नहीं, कोई जवाब नहीं देना। ऐ मरियम तुमने बोलना नहीं, इलाही फिर जवाब कौन देगा? फरमाया मैं खुदा खुद जवाब दे लूंगा, मैं जवाब दूंगा। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की चारों तरफ कौम इकट्ठी हुई खड़ी है, हजारों लाखों की तादाद में कौम मौजूद है, लान तान कर रहे हैं। आवाज आई फअशारत इलैही, ओ मेरी मरियम इस बच्चे की तरफ इशारा कर दे, इससे पूछो इसका बाप कौन है। قَالُوا كَيْفَ نُكَلِّمُ مَنْ كَانَ فِي الْمَهْدِ صَبِيًّا, कहने लगे जब जवाब नहीं बन पड़ा तो बच्चे की तरफ इशारे करने लगी, ये बोलेगा कैसे, ये तो कई साल के बाद बोलना सीखेगा, इसे क्या मालूम है मेरा बाप कौन है। कौम ने जाई तालियां मारने लगे, भंगड़ा डालने लगे, नाचने लगे। ईसा अलैहिस्सलाम की 3 दिन की उम्र है, आवाज आई ओ मेरे ईसा तेरी माँ का जिगर फट न जाए, अपनी माँ की गोद का मिंबर बना ले और खड़ा होकर तकरीर कर दे। देर ना ला, मरियम का जिगर न फट जाए। सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम माँ की झोली में खड़े हो गए 3 दिन के और फरमाने लगे ओ लोगों कॉल इन्नी अब्दुल्लाह, ओ लोगों मेरी माँ ताने न दो, मिलने न मारो, बकवास बंद करो, मैं अल्लाह का बंदा हूँ। आतानी अल किताब वजालनी नबिया, मुझे किताब मिलेगी, मैं नबी बन कर आया। मुझे बरकतों वाली किताब मिली, मुझे नमाज वाली किताब मिली। मा तुम तो हय्यम व बर्रम बिवालिदती वलम यजालनी जब्बारन शकिया, या तो हजरत मरियम के पीछे लगे हुए थे जब ईसा अलैहिस्सलाम ने तकरीर कर दी, उसने बच्चा बोलता देखा है, खुदा का बेटा है, खुदा का, खुदा ने खुद शादी की मरियम के साथ, या तो माँ के पीछे लगे हुए थे, नऊज बिल्ला कहते थे हाँ हाँ हराम का लाई है। कौमों का कुछ नहीं बिगड़ता, या आसमान में चढ़ जाते हैं या जमीन में पटक के मारते हैं,
या तो वैसे पीछे लगे हुए थे, अब कहने लगे देखा ये खुदा का बेटा है और ये खुदा की बीवी है और एक खुदा है, तीन खुदा हो गए। हालांकि ईसा अलैहिस्सलाम ने पहली तकरीर में, पहले बयान में, जो माँ की झोली में बयान दिया, जो माँ की झोली में तकरीर की, जो माँ की झोली में वाज फरमाया, उसी में दिया इन्नल्लाह रब्बी व रब्बुकुम फअबुदूहू, ओ लोगो मेरा भी रब वही है, तुम्हारा भी परवरदिगार वही है, फअबुदूहू उसी की इबादत करो, हाज़ा सिरातुम मुस्तकीम, यही सीधा रास्ता। सय्यदना ईसा अलैहिस्सलाम से माँ की सफाई दिलवा दी और ईसाई कौम ने अपने ईमान को जाया करते हुए कहा कि ये अल्लाह का बेटा है, फिर ये अकीदा बना लिया। तवज्जो करना, दो एक बातें समझाऊंगा। अगर ईसाई ये अकीदा ले कि ईसा अलैहिस्सलाम खुदा का बेटा है, यानी खुदा में से निकला है, तो ईसाई काफिर हो जाए। और जो मुसलमान यह अकीदा बनाए कि मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की जात अकदस, मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अकदस, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अकदस, अल्लाह मियां के टुकड़े होकर बीच में एक टुकड़ा निकला, ये कुफर नहीं। अगर कोई ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा माने तो वो तो काफिर हो जाए, और जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुदा का साथी माने, खुदा का शरीक माने, और यूं कहे कि नूरुम मिन नूरिल्लाह, अल्लाह मियां के नूर में से कट कर नूर बनाए। इधर कुरान मजीद कहता हुआ सिराजम मुनीरा, मेरे नबी की नूर कहकर तौहीन ना करो, ये तो नूर नला नूर है, वो नूर हिदायत है, वो नूर नबुवत है, जो कयामत तक चमकेगी, कयामत के बाद भी चमकेगी, पुलसरात पे भी चमकेगी, जन्नत में भी चमकेगी, वस्तियाजम मुनीरा। ईसाई कौम ने अपने आप को बड़ा फंसा लिया, ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा कहने लगे और उन्हीं की परस्तिश करने लगे, और फिर बाद में उस वक्त ईसा अलैहिस्सलाम की तबलीग ना मानी, उनको फांसी पे चढ़ा दिया। ईसाइयों से आज तक ये मसला तय नहीं हुआ, ईसा अलैहिस्सलाम को पकड़कर एक कोठे में बंद कर दिया कि सुबह को फांसी लगाएंगे। जो आदमी ईसा अलैहि सलाम को उस मकान में लेने गया, दाखिल हुआ, अल्लाह पाक ने उसी की शक्ल को सलाम की शक्ल बना दी, वो तो कादिर है। और ईसा अलैहि सलाम को जिब्रील अमीन आसमानों पे ले गए। अब वो जो आदमी ईसा अलैहि सलाम को लेने गया था, बाहर जो निकला तो वो ईसा अलैहि सलाम की सूरत वाला, उसने कहा पकड़ो पकड़ो, गया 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 पकड़ो, उस आदमी को पकड़कर फांसी पे लटका दिया। देखी बदतमीजी, तीन बातें पैदा हो गई ईसाइयों में। नऊज बिल्ला, पहले कहते थे ये हलाल का नहीं, फिर कहने लगे ये तो खुदा का बेटा है, और जब अहकाम खुदा सुनाए, खुदा की तबलीग की, तो पकड़कर फांसी पे चढ़ाने का प्रोग्राम बना लिया। और मैं दावे से कहता हूं कि अगर आज मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होते, लोग उनकी मुखालफत करते,
उन्होंने रस्मों से मना करना था, उन्होंने रिवाज से हटाना था, उन्होंने शिर्क के खिलाफ बात फरमाना था, बिदअत के खिलाफ चलाना था, सुन्नत की तबलीग करनी थी, राह हिदायत लोगों को बताना था। मैं और आप मिलकर के बहुत मुमकिन था मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हम लोग पत्थर मारते। ईसाइयों ने तीन रंग बदल लिए। आज तक ईसाइयों से ये मसला तय नहीं हुआ, अगर हमने ईसा अलैहि सलाम फांसी लगाया तो वो आदमी कहाँ गया, और अगर हमने आदमी को फांसी लगाई तो ईसा अलैहि सलाम कहाँ गए। वक्त के नबी, वक्त के रसूल को फांसी चढ़ाया, अपनी तरफ से तो चढ़ा ही दिया। और अगली बात सुनना, जरा तवज्जो करना। आज भी ईसाई कौम का यह अकीदा है, ईसाई लोगों का अकीदा है, हमारे जिना का कफारा, हमारी चोरियों का कफारा, हमारे शराब पीने का कफारा, हमारे कत्ल का कफारा, चक डकैती का कफारा, जितने भी गुनाह करें, कितने ही गुनाह कर लें, सबकी तरफ से ईसा अलैहि सलाम फांसी चढ़ गए। वो कहते हैं कफारा हो गया पूरी कौम की तरफ से। ईसा अलैहिस्सलाम ने अपने आप को फंसा दिया। ओ मेरी उम्मत के लोगों, ओ मेरे मानने वालों, जाओ मौज करो, रज रज के जिना करो, रज रज के चोरी करो, रज रज के बदमाशी करो, खुली उरियानी और फहाशी दुनिया में मचाओ, सब कुछ करते फिरो, मैं ईसा तुम्हारी तरफ से कफारा बन गया हूं। उनका ये अकीदा ठीक तो नहीं ना। ईसाइयों का ये सोचना कि जिना मैं करूं और कफारा ईसा अलैहि सलाम बन गए। बदकारी आज का अंग्रेज और ईसाई करे और हजारों साल पहले ईसा अलैहि सलाम कफारा दे गए। जाहिर है ये अकीदा कुफरी अकीदा है। आजकल का मुसलमान भी कहता है मैं जिना करूं, मैं चोरी करूं, मैं शराब पीऊं, मैं जुआ खेलूं, मैं चरस पीऊं, भंग पीऊं, सीम खाऊं, कितने नशे करूं, हरामकारी करूं, कुछ भी करता जाऊं, कुछ भी करता जाऊं, मेरा कुछ कोई नहीं बिगाड़ सकता, इसलिए मैं आमना के दुर्रे यतीम का उम्मती हूं। ईसाइयों ने अपने नबी का कफारा बनाया तो वो काफिर बन गए, और मुसलमान अपने नबी को कफारे में पेश करते हैं, ये अब भी मुसलमान है। मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, या फातिमा इन्नी कज़ैतु नफ्सक मिनन नार। ऐ मेरी लख्ते जिगर, ओ मेरी बेटी, ये ख्याल ना करना मैं इमामुल अंबिया की बेटी हूँ, शहंशाह कायनात की लख्ते जिगर हूँ, बल्कि तेरा अमल तेरे काम आएगा। अपने आप को जहन्नुम से बचाना, अपनी फिक्र खुद करना, मेरा सहारा ना तकना। तमाम सहाबा इकराम को यही तालीम दी, यही इरशाद फरमाया, ओ लोगों अपनी अपनी करतूत कमाओ, अपने अपने अकीदे सही करो, अपने नजरियात इतकादात सही करो, अपने अमल सही करो। बल्कि एक हदीस में आता है, ओ लोगों, हुजूर फरमाते हैं मुझे कयामत में शर्मिंदा ना करना। ईसाइयों ने क्योंकि ईसा अलैहि सलातो सलाम के बुत बना रखे हैं और उनकी पूजा करते हैं और उसको ही मुश्किल कुशा मानते हैं, हालांकि अंबिया और औलिया सिर्फ इतना काम करते हैं, राह हिदायत खाते हैं, दुआएं करते हैं, मार खाते हैं, और असल में यूं कहते हैं तेरी चौखट पे लाना मेरा काम था,
तेरी चौखट पे लाना, तेरी चौखट पे लाना मेरा काम था, इसकी बिगड़ी बनाना तेरा काम है। अरे मालिक मेरे रास्ते मेरे इख्तियार में हिदायत नहीं, मेरे इख्तियार में जन्नत नहीं, मेरे इख्तियार में इसकी दिल की गहराइयों को साफ करना नहीं। मैं तो हिदायत का राह बताता हूँ, अल्लाह का कुरान सुनाता हूँ, तौहीद का पैगाम देता हूँ, मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों की तालीम करता हूँ। तो मैं तमाम लोगों को कहता हूँ तेरी चौखट पे लाना मेरा था, इनकी बिगड़ी बनाना तेरा काम है। किसके अख्तियार में किसी की बिगड़ी बनाना, ये तो वही बनाएगा। तो ईसा अलैहिस्सलाम की चूंकि पूजा की गई, नजर नियाजें दी गई, खुदा बेटा कहकर के पुकारा, वकालत नसारा المسيح ابن الله, نصارہ نے کہا عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں, انہوں نے پوجا پاٹ کی, انہوں نے شرک کیا, انہوں نے خدا کا بیٹا کا, اب اندازہ لگاؤ میدان محشر برپا ہے, قیامت کی ہوش ربو گھڑی ہے, خوفناک منظر ہے, اور آواز آتی ہے او عیسیٰ میری عدالت میں پیش ہو, اے میرے عیسیٰ, او میری قدرت کی نشانی, او مریم کے لگتے جگر, او میرے او میرے رسول, یا عیسیٰ ابن مریم, او مریم کے بیٹے, او عیسیٰ علیہ السلام یہاں میرے کچہرے میں کھڑا ہو جا, میری عدالت میں کھڑا ہو جا, میرے سامنے آ جا. اللہ میاں پوچھتے انت قلت للناس, او میرے عیسیٰ یہ بتا کیا ان لوگوں کو تم نے کہا تھا, انت قلت للناس, تم نے تعلیم کی تھی, تم نے فرمایا تھا, تم نے ان کو کہا تھا کیا, اتخذونی و امی الہی, تم نے کہا تھا مجھے اور میری والدہ کو الہ بنا لینا, خدا تسلیم کرنا, خدا کا ساتھی منا لینا, شریک ٹھہرا لینا, من دون اللہ. علماء کرام کا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کانپ رہے ہیں, دربار الہی ہے, وہ ایسی روب کی دا ہے کہ دربار الہی میں ہزاروں ہر بلندوں کا عزیز و سر جھکا ہوگا. بڑے بڑے رسول جھکے کھڑے ہیں, نبی جھکے کھڑے ہیں, ولی جھکے کھڑے ہیں, قطب ابدال جھکے کھڑے ہیں, بادشاہ گورنر جھکے کھڑے ہیں, کوئی چوں کرنے والا نہیں. کیا سمجھے ہم قیامت کیسا خوفناک منظر ہے, کتنی تباہ کن گھڑی. یہ پہاڑ جن کا وزن اربوں کھربوں ٹن ہے, قرآن کریم میں ہے کپاس کی طرح ہوا میں اڑ جائے, یہ زمین بوریے کی طرح لپٹ جائے گی, یہ ستارے زمین پہ آ گریں گے, یہ سورج بے نور ہو جائے گا, یہ چاند گر پڑے گا, کوئی کسی کا نہیں. حدیث پاک میں آتا ہے کہ ایک آدمی کی ایک نیکی کم ہو جائے گی جب نامہ اعمال تولا جائے گا, اس کا جب نامہ اعمال تولے گا تو ایک بدی بڑھ جائے گی, نیکی گھٹ جائے گی. اللہ پاک فرمائیں گے لا سکتے ہو ایک نیکی, تھولنا کا اللہ میاں ایک نیکی کی بات کرتا ہے, قبیلے والا ہوں, برادری والا ہوں, بیوی بچوں والا ہوں, دس نیکیاں لے آؤں گا, کیا بات ہے یہ, ایک نیکی مجھے مل سکتی.
लिखा है कि सबसे फातिमा के पास जाएगा, तलाश करेगा और कहेगा अम्मी जान कितना मुझसे आप प्यार किया करती थी, कितना मुझसे मोहब्बत करती थी, मुझे खिलाती थी, खुद भूखी रहती थी, मुझे पिलाती थी, खुद प्यासी रहा करती थी, मुझे सूखे में लिटाती थी, खुद गीले में लेटा करती थी। आज मुसीबत आ गई, एक नेकी कम, अम्मी जान करम करो, एक नेकी अता करो, अम्मी जान जवाब देती है अगर तू मेरा बेटा है, कयामत में अगर तू मेरा बेटा पैदा हो गया, ओ मेरे बेटे तेरी एक कम है, तेरी अम्मा की कई नेकियां कम है, माँ की ना कितना मुझसे मोहब्बत करती थी, मुझे खिलाती थी, खुद भूखी रहती थी, मुझे पिलाती थी, खुद प्यासी रहा करती थी, मुझे सूखे में लिटाती थी, खुद गीले में लेटा करती थी। आज मुसीबत आ गई, एक नेकी कम है, अम्मी जान करम करो, एक नेकी अता करो, अम्मी जान जवाब देती है अगर तू मेरा बेटा है, कयामत में अगर तू मेरा बेटा पैदा हो गया, ओ मेरे बेटे तेरी एक कम है, तेरी अम्मा की कई नेकियां कम है, माँ की लाज पूरी कर दे। उसने कहा ओहो, शादी के बाद अम्मा से बिगाड़ हो गया था ना, सास बहू जब लड़ा करती थी तो मैं अपनी घरवाली की बेगम की हिमायत करता था, अम्मी जान तो कांवड़ किए बैठी है, वो याद है अब तक। उन्होंने कहा अच्छा अम्मी जान नहीं देती ना दो, अब्बा को कुछ थोड़ी मोहब्बत थी मुझसे। दौड़ा दौड़ा अब्बा के आएगा, अब्बा जान अब्बा जान देखो किस तरह से प्यार किया करते थे, तुम्हारा बेटा हूं फुलाना। हां जी, एक नेकी कम होगी, जरा मेहरबानी करो, सिर्फ एक नेकी। अब्बा ने कहा बेटा सोच समझ के चलना था, ये कयामत का मैदान है, तेरी एक कम है, मेरी दस कम है, अगर तू मेरा बेटा जा अपने नाम अमाल में से दस ला कर मेरी पूरी कर दे। मैं कहूं हो, नौकरी के पैसे में बेगम को दिया करता था ना, अब्बा जान को चिढ़ है, वो याद है पुरानी बात आप तक, तनख्वाह के पैसे बेगम को ला के दिया करता था तो अब्बा मुंह बनाया करते थे ना, अब तक याद है। हमने कहा जाओ जाओ देख लिए माँ बाप, हम अपनी बेगम से ही लाएंगे, जाओ फिर। तो सारी बेगम के साथ बिगड़ गए थे, हाँ आखिर में अलग हो गया था मैं तुमसे, तुम्हारा अपना खाना पकाना था, मेरा अपना खाना पकाना था। उलमा ने लिखा है कि बेगम साहिबा को तलाश करेगा, बड़ी तलाश के बाद मिलेगी, तो कहेगा देखो तुम्हारी वजह से माँ से बिगाड़ किया हमने, तुम्हारी वजह से अब्बा से बिगाड़ किया, छोटे भाइयों को धक्का दिया, बहनों को घर से निकाला, इसी वजह से सारे खानदान से बिगाड़ी। बेगम साहिबा जरा इधर देखो, आज तुम्हारे प्यारे हामिद की एक नेकी कम है। कहने लगे तुम बकवास करते हो, मेरी कब तक शादी ही हुई, लूट मचा रखी तुमने, कयामत में भी धोखा देते फिरते हो, तुम्हारी बेगम कोई और होगी, हवलदार अगर जुबान पर ये बात लाए वरना जूता लगेगा। लगा ले भाई, जिसकी वजह से सारे खानदान से बिगाड़ी थी, उन्होंने तो जवाब ही जवाब दिया, इसने जूती झाड़ दिए, चारों तरफ चक्कर खा खू करके बिलाखिर दिमाग में आएगा यौम यफिरुल मरउ मिन अखीहि व उम्मी व अबीहि व सौहिबतिहि व बनीहि। अम्मा अब्बा बीवी औलाद कोई भी किसी का नहीं बनेगा, सारे खानदानों पे धक्के खा खू के आएगा, फिर खुद बखुद दिमाग में आ जाएगी आज भी अल्लाह की करीमी के सिवा कोई काम नहीं आ सकता, ओ मेरे परवरदिगार तेरे सिवा मेरा कोई नहीं,
वहां खड़ा होकर के इल्तजा करेगा और कहेगा जिसे हम प्यार करते थे वही मुंह को फिराता है, जिसे हम प्यार करते थे वही मुंह को फिराता है, नहुसत में सितारा है खुदावंदा खुदावंदा। ओ मेरे मालिक तेरी करीमी के बगैर मेरा गुजारा कोई नहीं। कौन दे एक नसी नहीं मिल सकती। उलमा इकराम ने लिखा है सारे आलम का दरियाए करम जोश में आएगा और आवाज आएगी इस आदमी का नाम है अमाल दोबारा तो ला जाए, फिर तो ला जाएगा। पहले एक नेकी कम थी और अब हालत ये हुई कि नेकी हजारों बढ़ गई बदी कम हो गई। तो बीच में बात आ गई, अर्ज कर रहा था ईसा ने सलातो सलाम दरबार इलाही में कांप रहे लरज रहे हैं और मेरे मालिक पूछा ना अल्लाह मियां ने ऐ ईसा ये तो बता तुमने कहा था कि मेरी पूजा किया करना। अब ये जितने वली हैं बुजुर्ग हैं अल्लाह वाले जो कब्रों में दफन है इनमें से कौन कह के गया कि मेरी कब्र का उरस भरना मेला लगाना मेरी कब्र का तवाफ करना मेरी कब्र को चाटना। कौन सा वली है जो ये कह के 70% तो वली नहीं जैसा आज हमारे जमाने में हो रहा है। अभी अभी पिछले साल उकाड़े में एक आदमी नंगा पड़ा रहता था चरस पीता था भंग पीता था वो मर गया। अब जाके देखो खानगा बनने लग रही। लाहौर में कई जगह ये कौन ये किसकी खबर है बाबा वाला ये किसकी खबर है बाबा छतरी वाला सारे इस तरह के बाबे दफन कर रखे मां सिवा चंदा होली है क्राम के और जो वली है वो भी किसी की बिगड़ी हुई बनाने के लिए थोड़ा ही वहां बैठा है कब्र में। तुम्हारे बाप का नौकर है वो कब्र में पढ़ के भी तुम्हारी मुश्किल कुशाई करता रहेगा। ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम कांप गए ये नहीं कहते नहीं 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 आवाज आती है कौल सुभानक मा यकून ली अन अकून मा लैस ली बिहक। ओ मेरे मालिक पाक जात है तेरी हाय नबी का अंदाज़ देखो अल्लाह की अदालत है लफ्ज नहीं नहीं कहते फरमाया सुभानक पाक जात है तेरी जैसे कहते ना सुभानक अल्लाहुम्मा ए अल्लाह हम तेरी पाकी का इकरार करते हैं सुभान रब्बी अलाजीम ताकि बयान करता हूं मैं अपने परवरदिगार बुजुर्ग की सुभान रब्बी अलआला पाकी बयान करता हूं मैं अपने परवरदिगार बरतर की फरमाया सुभानक पाक जात है तेरी मा यकून ली अन अकूल मा लैस ली बिहक। ओ मेरे खुदा ओ मेरे इला ओ रब्बुल आलमीन ए परवरदिगार मैं ऐसी बात कैसे अपने मुंह से कहता जो मेरे मुंह से सजती नहीं। कुरान करीम का तर्जमा है ये कच्ची रोटी पक्की रोटी की बढ़ाई हुई जटल नहीं। तुमको हजारे बनाते हो ना बैठ के कि जिस बुजुर्ग बैठा था बस मैं गया उसके पास रेता फांक रहा था बुजुर्ग तू खावे हलवा बुजुर्ग को फंकवा रेता लोग रेता फांक रहा था। मैंने कहा शादी मैनू भी जो उन्होंने मुठ भर के एने मेरे हाथे जो रखी मैं जो चखी तो जर्दे के चावल है। ऐसा बुजुर्ग हमें भी बतलाओ ना जो
दो चार मन का रेत उसके आगे रख देंगे, क्या हमें दे देगा। दीन के बारे में नहीं बात करनी कि फलां ने कितनी इबादत करी, कितनी अल्लाह अल्लाह की, कितना दुरूद शरीफ पढ़ा। एक एक वली ऐसा गुजरा 40 साल तक 35,000 दुरूद शरीफ रोजमर्रा का पढ़ा। उन लोगों को तुम वली नहीं मानते। इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह रमजान के एक महीने में 61 कुरान खत्म फरमाते, एक दिन में खत्म किया करते थे, एक रात में खत्म किया करते थे, एक तरावियों में खत्म फरमाया करते थे। एक महीने में इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह 61 कलामे पाक खत्म फरमाते थे। इनको वली नहीं मानते क्योंकि कुरान करीम पढ़ना कोई आसान काम नहीं। तो ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ मेरे परवरदिगार, ऐ मेरे मालिकी, मैं ऐसी बात कैसे कहता जो मेरे मुंह से सजती नहीं, मैं नबी के मुंह से जचती नहीं, मेरे सायाने शान नहीं, मेरे लायक नहीं ऐसी बात। और आज इस कुरान करीम का अंदाज़े बयान देखो, फरमाया इन कुंतु कुल्तु फकद अलिमा। ओ मेरे मालिक, अगर मैं कहता तो तू जरूर जान लेता। तालमु मा फी नफ्सी वला आलमु मा फी नफ्सिक इन्नक अंता अल्लामुल गुयूब। ऐ मेरे रब, अगर मैं कहता तुझे जरूर इल्म होता, और ऐसी बात मैं क्यों कहता जिसका मुझे इल्म नहीं। फरमाया अगर मैं कहता तो तू जान लेता, इसलिए तुझे इल्म है जो कुछ मेरे दिल में है, और मैं नहीं जानता जो कुछ तेरे इल्म में है। अभी हम तमाम यहां बैठे हैं, अल्लाह का जिक्र खैर हो रहा है, कुरान करीम का तर्जमा हो रहा है, किसी को क्या मालूम कि बाहर निकलते किसी के साथ क्या हो जाएगा। किसे मालूम कि 5 मिनट के बाद क्या हो जाएगा, सुबह क्या होगा, परसों क्या होगा। एक अल्लाह की जात जानती है। कई लोग आजकल कहते हैं, देखो जी रेडियो वाले बता देते हैं कि बारिश होगी, खिंचते पड़ेंगे। हाँ, रेडियो वाले कई जगह बताते हैं, कुछ भी नहीं होता। उनका एक अंदाजा है जो हवा के से अंदाजा लगाते हैं, उनके अंदाजे रोजाना गलत भी निकलते हैं। रोजाना गवर्नमेंट पाकिस्तान 28 करोड़ रुपया पिछले अयूब खान के जमाने में खर्च करती थी औलाद को रोकने के लिए। और मैं ये समझता हूं जब से वो और मंसूबा बंदी आई थी पाकिस्तान में 4 गुनी आबादी हो गई। दुनिया ने भी रूहों का तूफान भेज दिया, उन लगे लो गोली खुआओ फिर आओ मैदान में। मैं खुदा हूं, आओ मेरा मुकाबला करो। 28-40 करोड़ रुपया फजूल मंसूबा बंदी, खानदानी मंसूबा बंदी के डॉक्टर फिर रहे हैं, खानदानी मंसूबा बंदी की नर्सें फिर रही हैं, फलां को यह हो रहा है, फलां को यह हो रहा है। जमाने में अयूब खान ने यह काम किया था, उसकी लड़की को अस्पताल में 2 लड़के पैदा हुए, अयूब खान की लड़की को। काफी सारी औरतें इकट्ठी होकर के पहुंच गई, आखिर सानू एक एक तू रोक दे, तुम एक एक बारी दो दो का नंबर लाई जाते हो। कौन जाने कल क्या हो, किसे मालूम क्या बन जाएगा। ये सारा निजाम मालिक कायनात ने अपने अख्तियार में रखा हुआ है। तो फरमाया इन्नका अंता अल्लामुल गुयूब, तू ही जानता है, मैं नहीं जानता। ईसा अलैहिस्सलाम जैसा जलीलुल कदर पैगंबर अल्लाह की अदालत में कांप रहा, मेरा तेरा क्या हाल बनेगा। खुदा का नबी, खुदा का रसूल, खुदा की कुदरत की निशानी, माई मरियम का बेटा अल्लाह की अदालत में कांप कांप कर बयान दे रहा है।
तुम कहोगे ये तो एक नबी की बात है, आओ दो रुकू आगे चलो यही सूरत है। अल्लाह पाक सारे नबी सारे रसूल तमाम को कर लेगा और कयामत का दिन होगा, फरमाया यौम यजमाउल्लाहु रुसुल फयकूलु माज़ा उजिबतुम क़ालू ला इल्मा लना इन्नका अंता अल्लामुल गुयूब। कलीमुल्लाह खड़े हैं, खलीलुल्लाह खड़े हैं, ज़बीहुल्लाह हैं, नबीउल्लाह हैं, दाऊद अलैहिस्सलाम हैं, अय्यूब ज़करिया अलैहिस्सलाम हैं, यूसुफ अलैहिस्सलाम हैं, इसहाक़ अलैहिस्सलाम हैं, तमाम नबियों को इकट्ठा करके अल्लाह पाक पूछ रहे हैं, ओ मेरे नबियों बताओ तुम्हारे कोई चीज इख्तियार थी या अब है? सारे कहते हैं ला इल्म लना, ला इल्म लना, ए अल्लाह हम नहीं जानते, हमने किसी को नहीं कहा कि हमारी कब्रों की पूजा कर, हमारे रोजों की पूजा करना, हमने किसी को नहीं कहा हमें मुश्किल कुशा मानना, ए अल्लाह हमने तो इनको तालीम दी सीधी सीधी, इन्होंने जानबूझकर पुट्ठी और उल्टी बना ली। अंबिया जवाब दे जाएंगे, औलिया जवाब दे जाएंगे, कुतुब और अब्दाल जवाब दे जाएंगे। इरशाद है मदनी करीम सब कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, फरमाया लोगो मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह की कब्र को सजदा गाना बनाना, दुआ मांगी लाही अल्लाहुम्मा ला तजाल कब्री, या अल्लाह मेरी कब्र को सजदा गाना बनाइयो। सारे को सुभान अल्लाह, हमारे नबी हजरत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ अल्लाह मियां सुनता नहीं? सारी कायनात के सरदार हैं कि नहीं? सारे जहान में एक खुदा की खुदाई के बाद सबसे अफजल हैं कि नहीं? तो मेरे नबी ने मांगा, ऐ अल्लाह मेरी कब्र की पूजा न होने दियो, मेरी कब्र को सजदागा न बनने दियो। मेरे अल्लाह ने काली कमली वाले की दुआ सुनी, आज भी जो जालियों को कब्रों दीवारों के अंदर है, फरमाया मेरे महबूब आ मैं तेरी दुआ को इतना कबूल करता हूँ, और कब्र तो कब्र रही, दीवारें तो दीवारें रही, नौ दीवारों के बाहर जो जाली है ना, जो इसको भी सर झुकाकर चाटेगा ना, मैं उसकी गर्दन में भी कोड़े लगवाऊंगा, उसकी गर्दन में भी कोड़ा लगेगा। अभी औरतें जाती है ना सलाम पढ़ने की जगह, वो है दरबार रिसालत में सलाम पढ़, तो दूर से तो जाती है सलाम पढ़ती, या नबी सलाम अलैका, या रसूल सलाम अलैका, या हबीब सलाम अलैका, ठीक है पढ़ना चाहिए, कई तरह के सलाम है सभी पढ़ने चाहिए। और आगे बढ़ती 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 नजदीक होती होती दुपट्टे को यूं फैलावा, चोरी जो करनी हुई नबी के दरबार में भी चोरी, ओढ़नी को यूं दो इधर उधर फैला के करीब करके यूं यूं फौरन चूमने की कोशिश करती है, पटाख लगता है गर्दन में कोड़ा, हाय मर गई हाय मर गई हाय मर गई। देखा हुजूर की दुआ को अल्लाह ने कैसा कबूल कर रखा है, सर झुका के देख पटाख से लगता है, और वो लोग ने तारों का बना रखा है, एक दफा लग जाए ना या तीन दिन तक हाथ फेरती है, यूं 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 तीन दिन तक। मेरा मकसद और मंशा और मुद्दा ये है कि खुदावंद करीम ने सारे कुरान में ये बतला दिया, लोगों मेरे सिवा तुम्हारा पालनहार कोई नहीं, मेरे सिवा तुम्हारा रब कोई नहीं, मेरे सिवा तुम्हें रोजी देने वाला कोई नहीं, मेरे सिवा इज्जत और जिल्लत का मालिक कोई नहीं, और लोगों मेरे सिवा औलाद देने वाला कोई नहीं, मेरे सिवा देकर ले लेने वाला कोई नहीं, और लोगों शाम को सो करोड़पति सुबह को उठे थे टुकड़ों का मोहताज, मेरे सिवा कोई नहीं बना सकता। और यही मायना है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कि अल्लाह के सिवा माबूद कोई नहीं, और मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा रसूल कोई नहीं, आपके बाद खुदा के बाद खुदा कोई नहीं, मुस्तफा के बाद नबी कोई नहीं। अल्लाह पाक मुझे और आपको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई
کے قرآن سے عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي امي الهاشمي وعلى اله واصحابه برة الكرام. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. الہ العالمین سب بیماروں کو شفا عطا فرما. ایک دوست ہے ان کے والد بیمار ہیں, اللہ پاک صحت کاملہ عطا فرما. قاری عبد الاول جو اذان دیتے ہیں ان کے بچوں کو کئی دنوں سے تکلیف ہے, دعا کرو اللہ پاک صحت کاملہ عطا فرمائے, اللہ پاک سبھی کے دکھ دردوں کو دور فرما دے. یہ غلام حسین نوجوان کچھ مقدمے میں پریشان ہے, اللہ پاک غیب سے نصرت فرمائے. تمام مسلمانوں کی بگڑی بنا دے اے اللہ, اجڑوں کو بسا دے. الہ العالمین بچھڑوں کو ملا دے. رب کائنات ہم سب کی دستگیری فرما, سب کے کاروبار میں برکت عطا فرما, سب کے روزی رزق میں وسعت عطا فرما. اے اللہ ہم سب کی اولاد کو دین کا علم نصیب فرما. یا اللہ ہماری اولاد کو ہماری قبروں کا صحیح وارث بنا. یا اللہ ہم سب کے ماں باپ کی بخشش فرما, باپ دادا کی بخشش فرما. یا اللہ ساری دنیا کے مسلمان مرد عورتوں پہ کرم فرما, سبھی کی قبروں پر کرم کر دے. الہ العالمین ہم سب کو مرتے وقت کلمے کی دولت عطا فرما, ایمان کی دولت عطا فرما. جو لوگ مسجد کی خدمت کرتے ہیں, دور کے ہوں نزدیک کے ہوں, اللہ پاک سب کے جان و مال میں برکت عطا فرما. جو مدرسے کی خدمت کرتے ہیں, پڑھتے ہیں پڑھاتے ہیں, انتظام کرتے ہیں مدد کرتے ہیں, یا اللہ سب کے مال و جان و برکت عطا فرما. الہی ہماری ان سب نیکیوں کو صرف قبولیت عطا فرما. یا اللہ ذریعہ نجات صلی اللہ علیہ حبیبی محمد علی وصحاب اجمعین. ساری باتیں دلی کی کرتا ہے, بس ملتان کی بتا دوں. ہاں تم سارے ولی, میں تو تم سب کو ولی مانتا ہوں. حافظ جمال صاحب کا مزار ملتان میں ہے, حافظ جمال رحمہ اللہ کا مزار ہے نا, تاریخ صاحب ہے ملتان کی. صاحب نے یہی شرط, دو شرطیں لکھی, میری نماز جنازہ وہ پڑھائے جس کی آخر کی سنتیں ساری عمر میں کبھی نہ چھوٹی.